जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो जो बकरी थी मेरी बड़ी, वो अब इस दुनिया में नहीं थी। तो बस जो डॉक्टर पहले आ रहा था उस वो आइडेंटिफाई ही नहीं कर सका, तशख़ीस ही सही नहीं कर सका कि उसको बीमारी क्या थी। बहरहाल आज से एक दूसरा डॉक्टर आया, बल्कि उसी ने ख़ुद भेजा, मतलब उससे हैंडल नहीं था हो रहा केस। क्योंकि आपको पता है कि पीछे 3-4 दिन से मुसलसल उसको इंजेक्शन लग रहे थे। 3 दिन तो इंजेक्शन लगे, इस चक्कर में उसने लगाया कि जी इसको बुखार है। फिर बाद में जब वो काफ़ी कमज़ोर हो गई और फिर वो आया तो उसने कुछ इंजेक्शन लगाए कि जी ये डिप्रेशन में चली गई है और इस तरह है उस तरह है। आज डॉक्टर आया, उसने चेक किया तो उसने कहा नहीं जी इसको तो गिड की बीमारी है। तो गिड की बीमारी का मतलब बेसिकली ये है कि वो पागलपन की बीमारी कह सकते हैं, कि दिमाग में कीड़े उसके जा चुके थे, जो जिसकी वजह से वो बावलापन जो है वो उसमें आ रहा था। बहरहाल फिर उसको तकबीर फेरनी पड़ी और मामला ख़त्म हो गया। और काफ़ी जो है अफसोस मुझे हुआ, दुख हुआ कि अभी 1 माह भी मेरा ख्याल है पूरा नहीं हुआ। और बस जो कहते हैं कि जी अल्लाह को जो मंजूर हो। आगे मेरा इरादा तो इंशाल्लाह पूरा है कि मैं ये शौक़ जारी रखूं अपना। ये पट मेरे पास ही रहे, बहुत प्यारी खूबसूरत पट है ये। तो चलें देखते हैं कैसे जाती हैं चीज़ें। लेकिन ये कि उसको ऑलरेडी ये बीमारी आई थी, कीड़े, ये नहीं कि 25 दिन के अंदर ही कीड़े उसके दिमाग में पैदा हो गए। बस ये कि वो अल्लाह जाने डिवर्मिंग करने से हरकत में आए हैं या क्या हुआ है, उसको जो है ना वो ज़ाहिर हो गया उसका पागलपन बीमारी जो थी। तो मैंने आप दोस्तों की इन्फॉर्मेशन के लिए बताता जाऊं कि मैंने जो डॉक्टर आज आया था उससे पूछा था, तो वो कह रहा था कि जो आपने इसको दवाई दी थी डिवर्मिंग के लिए उसका कोई इशू नहीं है, वो दवाई में मसला कोई नहीं है। बस बकरी का वो जो कीड़ों वाला मामला था वो बढ़ चुका हुआ था। पहले जिनसे मैं लेके आया उन्होंने हो सकता है कभी डिवर्मिंग करवाई ना हो इसकी। चलें अज़ानें काफ़ी हो रही हैं, शुरू हो गई हैं, तो मैं वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। ये बकरी भी बेचारी बहुत बोल रही थी, अकेली जो हो गई है अब। तो देखें, कोशिश तो है कि कोई इसके साथ का ले आऊँ। तो चलें नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। दुआ करते रहा करें सब के लिए, अपने लिए भी किया करें, मेरे लिए भी कर दिया करें, सब मुसलमानों के लिए, कि परेशानियाँ जो उनको हैं वो अल्लाह दूर फरमाए और रिस्क में इजाफ़ा करे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तो अल्लाह हाफिज़।